it's one of the most oldest. Why I say one of the most oldest? Because the first alcohol was invented in the form of wine. So beer, you can say the second oldest, okay? Because already when Egyptian and Persian Empire started to produce this beer, that same time Europe in the Greece and the European countries already started producing the wine. So that's at least one of the, not that everything. Okay. Naturally, if you take a look, that there is a, we to make a beer, we need sugar and yeast. So naturally, we don't have any sugar, but we have water. So water, sugar, and then if you add the yeast will convert. I mean, like the soluble sugar inside the starch will break it down, and then it is get converted into sugar, and that sugar is react with the yeast, create your alcohol. It's very simple. Okay. Now, each of the steps, जो मैंने ये सीधी भाषा में कहा आपको कि आपको बारले लेना है, उसको गर्म पानी में, सॉरी, उसको सोक करना है, उसको उसके बाद उसको गर्म पानी में मिक्स करना है, then suddenly what will happen? The sugar inside the starch will break down, and once it is get break down, then you add yeast inside it, it start to react, and once the reaction start, then you keep, it will create alcohol. अब इस सारे चीजों का there is a step. हर स्टेप है, सबके अलग अलग स्टेप्स हैं. सो ऑल दिस स्टेप विल टेक ए लुक एट नाउ. सो पीपल, यस, हु इज द वन कैन से द बियर इज अ नेशनल ड्रिंक ऑफ विच कंट्री? एनीबडी? बियर इज अ नेशनल ड्रिंक ऑफ विच कंट्री? कौन बोल सकता है बियर इज अ नेशनल ड्रिंक ऑफ विच कंट्री? No, not France. Spain. Sorry? No, not Spain. Germany. Yes, that's right. Germany. Yeah, the answer is Germany. Fantastic. Okay. So you can take a look. The answer is Germany. The beer is a national drink of Germany. There is a very famous festival that happens in the city of Munich in Germany, which is known as an Oktoberfest. हर साल अक्टूबर के सेकेंड वीक को, मतलब जो हमारा दुर्गा पूजा वाला जो वीक है, उस वीक से ये फेस्टिवल शुरू होता है म्यूनिक में, और एक महीने तक चलता है ये. द बिगेस्ट बेवरेज फेस्टिवल ऑन द प्लैनेट. यू कैन टेक ए लुक हाउ, मतलब इट जस्ट लाइक दिवाली और गणेश चतुर्थी फॉर देम. ओके, आई मीन लाइक दिस इज सो प्रिडोमिनेंटली फॉलोड देयर. आई मीन इट इज अ, इट गिव्स ऑल्सो अ वेरी massive revenue to the German tourism also. People all around the world come to participate to be a part of this famous festival. It is known as an Oktoberfest. So Oktoberfest is nothing but international beer festival that happens at the Munich city. A very, very important general knowledge question. If it is a possible, sometime you might be encountered this question in the campus interview. So please be careful. Okay, Oktoberfest, and the beer is a national drink of Germany, a very, very famous festival over there. Okay, when you have a time, please take a look at YouTube, the videos of an Oktoberfest. Okay, you will see the server over there are basically women's, and how they hold the glasses. They hold 10 glasses in two hands. So how is it possible? It requires a very extensive trainings and all, which happen in the Oktoberfest only. Okay, chalo. We move to the next portion, which says that beer ingredients. What are the ingredients do you need? Simple thing hai, beer hai to pani hai, pani hai to pani to chahiye. Jaise aapke paas pani aa gaya, pani ke baad you also need something called barley malt. Now this is the very interesting thing to understand. What is malt? Malt basically kya hota hai? Malt kaise banta hai? Kahan se malt aata hai? So basically malt barley se banta hai. Now you must be wondering ke sir, can we make a wheat, I mean like wheat se kya malt ban sakta hai? No, because the thing is that it is only made from barley. But yes, the thing is that the concept is almost same. Now when we manufacture whiskey, that time also we use barley, because Scotch whiskey is made from barley. So from the Scotch whiskey you can make this barley malt. Okay, so basically malting is nothing but soaking the barley in the water, and then the germination will happen. That will take a look.
Now come the another interesting fact, which is known as a hops. The scientific name of hop is Homulus lupulus. Now, whenever we drink beer, you will find that the beer gives you a very, very bitter taste. Sara hua taste lagta hai. Jaise lag raha hai kisi ne sara ke isko kiya hai. Now, why this sara hua taste come? The sara hua taste isliye aata hai kyunki uske andar ek apna sara hua taste isliye aata hai because uske andar jo hai ek there is something called saring agent. Basically, it is known as a preservative. Also known as a preservative. So this preservative, when we consume, what will happen? That is the reason beer is also good for health and as well as bad for health. Okay? It is bad for health also, good for health also. Both has a was a simultaneous. I mean, like same actually same factors. Okay? Now the factor is that this hop is added inside the beer and that is the reason beer is bitter. Okay. Finally, you can take a look. I have tried to give some picturesque presentation that you can understand. Now you can take a look. The first thing is hops. That's how your hops look like. ऐसा होता है hop को देखने में. दुनिया के कुछ famous hop के नाम हैं Fajel, Golding and Sage. Now Fajel and Golding, Sage. These are basically like Golding is from Germany, Sage is from Czechoslovakia or Czech Republic, and Fajel is once again from Germany. बेसिकली दुनिया के जितने सारे फेमस हॉप्स है वो भी सब कुछ बनता है जर्मनी चेकोस्लोवाकिया पोलैंड बेल्जियम इस एरिया में बिकॉज दिस इज द बेसिकली नोन एज अ बियर बेल्ट. इवन आज के डेट में इंडिया में जब कार्ल्सबर्ग और किंगफिशर मैन्युफैक्चर होता है तो ऑल ऑफ दिस कंट्री मैन्युफैक्चर आई मीन लाइक इम्पोर्ट दिस हॉप फ्रॉम दैट कंट्री ऑलरेडी. ठीक है. इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट आता है दैट इज नोन एज अ बार्ले. टेक अ लुक एट दिस. दैट्स हाउ योर बार्ले लुक लाइक. एनीबॉडी कैन से व्हाट डू यू कॉल बार्ले इन हिंदी? बार्ले को हिंदी में क्या कहा जाता है? क्या कहते हैं? जो जो ओके जो ओके तो बार्ले को हम जो क्या कहते हैं हिंदी में. ओके राइट. एंड इसके बाद क्या होता है कि कभी हम जब बार्ले को दैट इज ऑल्सो पिक्चर ऑफ बार्ले. Now, इस बार्ले को रोस्ट किया जाता है डिफरेंट कलर्स में. Now, आपने देखा होगा, अगर देखा नहीं होगा तो आप बाद में जाके देख लेंगे. ये बहुत जानना बहुत जरूरी इसलिए है बिकॉज यू हैव टू अंडरस्टैंड वन थिंग दैट नॉट ऑल द बियर हैज सेम कलर. किंगफिशर बियर गिव्स यू अ डार्क ग्रीन कलर. ठीक है. बट इफ यू टेक ए लुक एट द बियर लाइक यू नो हॉगार्डन इट्स अ वेरी वेरी फेमस बियर फ्रॉम बेल्जियम. नाउ हॉगार्डन सॉरी डच नेदरलैंड. सो हॉगार्डन बियर को अगर आप देखते हो दैट इज लुक्स लाइक अ ऑरेंज जूस. सो मच ऑफ ऑरेंज. नाउ हाउ वन बियर इज सो डार्क सो लाइट ग्रीन डार्क ग्रीन बट व्हाई वन बियर इज लुकिंग ऑरेंज जूस काइंड ऑफ कलर. एवरीथिंग हैज गॉट देयर ओन रीजन. दिस इज जस्ट बिकॉज ऑफ मॉल्टिंग. नाउ वंस द बार्ले इज बीन टेकन द बार्ले इज रोस्टेड. Now the first one that you take a look, it is unroasted barley. It is also known as a green malt, completely green in color. Then we increase the roasting temperature. Then we get something like this, slightly more roasted. It is known as a pale malt. We roast more, we get something like this, dark green malt. This is basically used in the case of Kingfisher beer, Carlsberg beer. Okay, right? Now you decided that I want to make this beer much more stronger. I'll make slightly more roast. Then you get something like this. This is a dark malt. Okay. So green, pale, light. I'm sorry. This is your green malt. Light green, pale, and then there is a dark green. Green ko aur roast karenge, to will turn into a black color. और डार्क मॉल्ट. इसके बाद आता है दिस इज द वन. इट इज जस्ट लुक लाइक अ चॉकलेट. चॉकलेट बीन्स की तरह लगता है. इज नॉट अ चॉकलेट मॉल्ट. फाइनली देयर इज समथिंग कॉल्ड कंप्लीटली डार्क मॉल्ट. इससे जो बियर बनता है दोज बियर आर बेसिकली कंप्लीटली डार्क इन कलर. जो पोलैंड में आयरलैंड में जर्मनी में जो बियर पिया जाता है समबडी विल से दैट व्हाई द बियर कलर इन जर्मनी इज ब्लैक. देयर इज समथिंग कॉल्ड गिनीज बियर. There is something called stout beer. Those are look like a black in color. Why these are black? And why our Kingfisher beer is green or dark green? Just because of this reason.
नाउ क्या होता है, इस मॉल्ट को रोस्ट करने के बाद आप जब इसको पाउडर मतलब क्रश करके जब पाउडर में कन्वर्ट कर दोगे, देन दैट पाउडर कलर विल टर्न इनटू अ ब्लैक कलर और अ ग्रीन कलर और अ येलो कलर, एंड इफ यू मिक्स इट विद द वाटर नेचुरली द कलर विल ट्रांसफर टू वाटर एंड एट द एंड ऑफ द डे यू विल गेट ऑल दिस थिंग. ठीक है, दिस इज द वेरिएशन विद द मॉल्टिंग्स एंड ऑल. ठीक है, राइट. सो ये हो गया बियर के मेन, बेसिकली बियर बनाने के लिए आपको चाहिए चार मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज. वन इज हॉप, वन इज बार्ले. अब बार्ले के बाद एक और इंटरेस्टिंग चीज आता है विच इज नोन एज अ ईस्ट. आई कैन टेक अ लुक ईस्ट. नाउ बियर इज बेसिकली टू टाइप्स, वन इज लागर बियर एंड वन इज दिस एल बियर एंड वन इज अ लागर बियर. ईस्ट नेचुरली इसके बारे में हमें कुछ बोलने की जरूरत नहीं है. Because yeast is something, when you add something, a sugar, it will start to create reaction and create alcohol. Okay, so there are two kind of yeast which is used. If I'm using a ale beer, then, If I'm using a ale beer, then we'll have Saccharomyces cerevisiae. पहली बार आपके सामने एक भयंकर नाम आ रहा है. तो people इसको सुन लेना, समझ लेना. YouTube पे वैसे भी upload हो जाएगा, तो इसको सुनते रहना. अगर सुनोगे नहीं तो प्रॉब्लम हो सकता है बाद में, क्योंकि ये नाम कहीं आपको मिलेगा नहीं. देयर इज समथिंग कॉल्ड सैक्रोमाइसिस सर्विसिए, पर एस लागर इज नोन एज अ सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस. देयर यूज फॉर देयर यूजेस डिस्टिंग्विशेस द एल बियर एंड लागर बियर. हम जानेंगे कि व्हाई एल बियर इज कॉल्ड एल बियर एंड व्हाई लागर बियर इज कॉल्ड लागर बियर. फाइन. Finally, there is a sugar is there. Now, sugar is not added in the beer because sugar हमें add करने की ज़रूरत नहीं है because barley के अंदर sugar है. लेकिन there are some beers which will found in the Czechoslovakia, in like Poland, in Germany, where the beer color is completely dark, पूरा काला हो जाता है. और dark होने के कारण उस beer में bitterness इतना होता है कि कभी-कभी externally sugar उसमें add किया जाता है, so that the beer कम से कम ड्रिंकेबल तो हो. इट इज वेरी स्ट्रॉन्ग बट इट इज स्टिल इट इज ड्रिंकेबल. ओके, बट लेकिन इट्स वेरी रेयर केसेस लाइक किंगफिशर, कार्लसबर्ग और हेनिकेन. ऐसे बियर को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे यू वोंट फाइंड एनीथिंग लाइक शुगर और समथिंग. ओके, दिस इज द मेन इंग्रेडिएंट्स ऑफ अ बियर. सो इफ समबडी सेज व्हाट इज द इंग्रेडिएंट ऑफ बियर, सिंपली वाटर, ईस्ट, बार्ले, ऑप्शनली शुगर, अदरवाइज नॉट. वाटर, ईस्ट, बार्ले and hops, sorry, water, yeast, barley, hops. They are the four ingredients, those are required to manufacture beer. As simple as that, okay? Finally, we enter this part. Now, isko dhyan se yaad rakhiyega because this is the manufacturing flow chart. Thank God, ki aaj shayad aapka exam online mein hoga, woh MCQ type wala ya fir broad question, jo bhi aata hai. Ek cheez ko samajh ke rakhiye ki जो पहले के टाइम था, जब व्हेन आई वाज अ स्टूडेंट, दैट टाइम आई यूज्ड टू रिमेंबर दिस चार्ट लाइक दिस, बिकॉज इफ आई डोंट रिमेंबर द चार्ट, दिस विल कम इन द एग्जामिनेशन फॉर 10 मार्क्स. नाउ व्हाट इज मॉल्टिंग एक्चुअली, दैट विल टेक अ लुक. मॉल्टिंग के बाद ब्रीविंग, देन पिचिंग, देन फर्मेंटेशन, मैचुरेशन एंड पास्टराइजेशन एंड ब्राइटनिंग एंड क्लैरिफाइंग. तो ये जो मॉल्टिंग के स्टेजेस है, लाइक दिस इज द बियर मैन्युफैक्चरिंग स्टेजेस. This you have to remember by heart. I will obviously send this PPT in a PDF format to you. So, if somebody asks us, what are the steps of beer manufacturing, just say like this. Okay? And finally, packaging. So, now our beer manufacturing step is starting. So, the most important thing that is going to be in front of you, that is called malting. It is the first step. इसमें क्या होता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो बार्ले ग्रेन आप खेत से लेके आते हो, दैट ग्रेन्स यू नीड टू सोक इट इन द वाटर. वंस यू सोक इट इन द वाटर, देन यू विल अलाउ टू जर्मिनेट. आप देख सकते हो इस स्क्रीन के ऊपर, यू कैन टेक अ लुक एट द स्क्रीन, यहाँ पे क्या हो रहा है. तो ऐसे बार्ले जो है जमीन में ऐसे फैला हुआ है, एंड दिस लेडी व्हाट शी इज डूइंग, शी इज बेसिकली टर्निंग देम, ऐसे करके बार बार उसको टर्न कर रहा है. Now, इस बार्ले के ऊपर ऑलरेडी वाटर स्प्रिंकलर हो चुका है, वाटर ऑलरेडी स्प्रिंकल किया गया है. अब हमने इसको ऐसे छोड़ दिया. What will happen after some time, यहां से स्प्राउट्स निकलना शुरू हो जाएगा. हर बार्ले के अंदर से स्प्राउट्स निकलना शुरू हो जाएगा. इसका मतलब ये हुआ कि इसका मतलब ये हुआ कि बार्ले स्टार्टेड टू जर्मिनेट.
बार्ले स्टार्टेड टू जर्मिनेट, उनके जो जर्मिनेशन प्रोसेस है वो शुरू हो गया है. ओके, द जर्मिनेशन हैज ऑलरेडी बीन स्टार्टेड. नाउ जर्मिनेशन में क्या होगा कि बार्ले के अंदर जो स्टार्च है, दैट स्टार्च विल ब्रेक डाउन इनटू शुगर, एंड दो शुगर इज नोन एज अ सॉल्युबल शुगर. पहले जो शुगर बार्ले के अंदर था, दोज आर नोन एज अ इनसॉल्युबल स्टार्च शुगर. ना उसको जब हमने जर्मिनेशन किया, दैट विल कन्वर्ट इट इनटू अ सॉल्युबल शुगर दैट यू कैन लुक. ओके, दिस जर्मिनेटेड शुगर इज ऑल्सो नोन एज अ ग्रीन माल्ट. अब अगर मैं थोड़ी देर के लिए इस पीपीटी स्लाइड में पहुंच जाऊं, टेक ए लुक एट दिस, इस वाले स्लाइड में पहुंच जाओ, तो ये जो मेरा पहला वाला जो मॉल्टिंग वेरिएशन आपको दिख रहा है ये सामने स्क्रीन के ऊपर, इसको हम कहते हैं मॉल्ट. और ये वो मॉल्ट है जहां से ये देखिए यहां पे थोड़ा थोड़ा स्प्राउट्स निकल के आया हुआ है. इसमें क्या होता है कि द बार्ले इज ऑलरेडी बीन कन्वर्टेड एंड द शुगर इज ऑलरेडी बीन देयर. तो स्टार्च ब्रेक होके द शुगर इज कन्वर्टेड इन फ्रॉम सॉल्युबल इनसॉल्युबल टू सॉल्युबल. अब इस शुगर को हम यूज कर सकते विथ वॉटर. Now this germinated sugar barley is known as a green malt. इसको हम कहते हैं क्या? Green malt कहते हैं. Okay? Green malt तो अपने हाथ में आ गया. अब क्या करना है? आज के लिए quiz छोड़ देते हैं. तो once the green malt in your hand, then you will do cleaning. You can check a look this portion known as a cleaning. Now what is cleaning? Cleaning is a place जहाँ पे आप grains को hot air से सुखाते हो. You will just dry it out. Okay? एंड यहाँ पे ही आपका ये जो कलर्स है वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आ जाता है. जैसे कि समझ लो मॉल्टिंग हो गया, मॉल्टिंग के बाद सोक कर दिया, क्लीनिंग एंड ड्राइंग. सो क्लीनिंग एंड ड्राइंग में क्या होता है कि आप ये जो क्लीनिंग ड्राइंग वाला सिस्टम, इसमें क्या होता है, वो जो मैं अभी दिखा रहा था, ग्रीन मॉल्ट, पेल मॉल्ट, डार्क ग्रीन मॉल्ट, चॉकलेट मॉल्ट, डार्क मॉल्ट, ब्लैक मॉल्ट, ऑल दिस रोस्टिंग वाला जो सिचुएशन है वो यहीं से शुरू होता है. रोस्टिंग करने का कारण क्या है? रोस्टिंग करने का कारण ये जो दिस जर्मिनेशन वॉज हैपनिंग. Now what happened? If you don't roast the barley, what will happen? Those germinated, जो sprouts निकल के आ रहा था, that will continue to come. Okay, those sprouts will continue to come. तो उस germination को रोकने के लिए by default you have to do roasting. Roasting करने से क्या होता है? वो germination जो process है, मतलब basically जो उसके अंदर sprouts है, वो मर जाता है. और जैसे ही वो मर जाता है, नेचुरली आपका बार्ले जो है वो कन्वर्शन शुरू हो जाता है. तो नाउ वंस द रोस्टिंग हैज बीन डन, जैसे ही रोस्ट हो गया, अभी जैसे समझ लो सेकेंड ईयर का क्यूटीके में प्रैक्टिकल चल रहा है, इफ समबडी नीड अ कोरिएंडर पाउडर, व्हाट यू डू? कोरिएंडर पाउडर अगर आपके पास नहीं है तो आप क्या करोगे? कोरिएंडर सीड्स को लोगे, एक पैन में लोगे, उसको थोड़ा सा रोस्ट करोगे, उसके बाद उसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल के उसको पाउडर रेडी करोगे. तो रोस्ट होने के बाद वो सूख जाएगा, मतलब जो बार्ले जो है वो सूख जाएगा. सूखने के बाद आप क्या करोगे? उसको पाउडर में कन्वर्ट करोगे. ये देखिए यहाँ पे जो मैंने लिखा है, ग्राइंड करके. इस ग्राइंडेड पाउडर बार्ले पाउडर, इस ग्राइंडेड बार्ले पाउडर को कहा जाता है ग्रीस्ड. पीपल, मैं फिर से रिवाइंड करके आपको समझाता हूं. आपने मार्केट से आपने बार्ले खरीद के लाए, खरीद के लाने के बाद what you have done with that barley, you simply put some water in it. जैसे मतलब हम वो क्या बोलते हैं उसको, मार्केट से लेके आते, जिम वाले लोग बहुत खाते हैं, क्या नाम है उसको यार, जिससे स्प्राउट्स निकलता है, छोले. छोले हम लेके आते हैं, छोले को लेके आकर अगर पानी में सोक कर दोगे तो नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होगा, उसमें से व्हाइट कलर का जो वो स्प्राउट्स है वो बाहर आ जाएगा. सेम चीज यहाँ पे भी हो रहा है. बार्ले को लेके आपने लेके आए, उसके बाद उस बार्ले के ऊपर पानी छिड़क दिया, उसको छोड़ दिया. एक दिन बाद क्या होगा, उसके अंदर से जर्मिनेशन शुरू होगा और वो स्प्राउट्स निकलेगा. इस स्प्राउट निकलने का मतलब ये हुआ कि बार्ले के अंदर जो इनसॉल्युबल स्टार्च है, जिसके अंदर हमारा शुगर है, दैट शुगर इज नाउ कन्वर्टेड इंटू अ सॉल्युबल शुगर. ठीक है, सॉल्युबल शुगर में वो कन्वर्ट होके आ गया. Now once it is get converted, then you can actually grind it. So that barley you take, you just grind it in a mixer grinder. उसके बाद उसको आपने roast किया. Roast करने से वो germination जो sprouting हो रहा था वो बंद हो जाएगा. बंद होने के बाद आपका अब जो barley है वो सूखा हो गया, dry हो गया, उसको mixer grinder पे आपने डाल दिया और उसको आपने
पाउडर में कन्वर्ट कर दिया, दैट पाउडर इज नोन एज अ ग्रीस्ट। अब जैसे ही ग्रीस्टिंग होगी, पाउडर आपका रेडी हो गया, तो आप क्या करने जाओगे, नाउ यू विल डू द ब्रीविंग प्रोसेस। नाउ व्हाट इज ब्रीविंग, एक्चुअली यहाँ पे दो इंटरेस्टिंग चीजें शुरू होगा। ब्रीविंग में क्या होता है, ग्रीस्ट को हम लेके जाके एक गर्म पानी के अंदर ऐड करते हैं, हॉट वाटर के अंदर। इसके साथ अगर मैं चाहा, इसलिए मैंने कहा था कि बियर इज बेसिकली मेड फ्रॉम बार्ले, क्योंकि हमेशा बियर बार्ले से नहीं बनता है, बिकॉज देयर इज अदर इंग्रीडियंट्स लाइक कॉर्न इज देयर, मेज इज देयर, राई इज ऑल्सो देयर, तो ऑल दिस इंग्रीडियंट कैन बी एडेड इनसाइड दैट। नाउ एडिंग दिस ग्रीस्ट टू अ बॉइलिंग हॉट वाटर विद अदर इंग्रीडियंट्स लाइक कॉर्न एंड मेज इज नोन एज मैशिंग। People, once again, very important word. ये जो mashing, malting, greasing, ये जो जितने सारे चीजें आप पढ़ रहे हो ना अभी, all this thing will going to help you when you study about whiskey, vodka, gin rum. Every time you go, these names will be there. So what is mashing? Mashing is nothing but adding the grist or the barley grist with hot water and other grains. Other grains is optional. This liquid is known as a mashing or mash liquid, or you can call it also mashing. Now, what is happening? The temperature of this water at this time should be around 65 degrees Celsius. 65 degrees Celsius ke aaspas hona chahiye. During this time, the most of the soluble sugar are extracted. Ab jo wo barley ke andar jitne sare soluble sugar the, wo apne to powder bana ke pani mein mix kar diya. To sare jo soluble sugar the, wo nikal ke पानी के अंदर तो मिक्स हो गया। अब वो जो लिक्विड अभी आपके सामने है, जिस लिक्विड के अंदर शुगर ऑलरेडी है, शुगरी वाटर है, उस शुगरी वाटर का नाम है WORT, वॉट। वॉट एक ऐसा लिक्विड है जिसके अंदर अब मुझे बस ईस्ट ऐड करना है और फर्मेंटेशन शुरू हो जाएगा, कि मुझे पता है कि ऑलरेडी उसके अंदर शुगर है, शुगर मैंने ऐड कर दिया, अब बस उसके अंदर हम ईस्ट ऐड करेंगे। जैसे हम ईस्ट ऐड करेंगे, बस फर्मेंटेशन शुरू हो जाएगा। तो पहले हमने मैशिंग किया, मैशिंग करने के बाद वी विल जस्ट मैशिंग करने के टाइम पे सारे सॉल्युबल शुगर जो है वो निकल के पानी के अंदर मिक्स हो गया। अब जो ये शुगरी जो पानी है, इसको हम कहते हैं वॉट। ओके, सो वंस माई वॉट इज रेडी, वॉट आई एम गोइंग टू डू, आई विल स्टार्ट द फर्मेंटेशन। अब फर्मेंटेशन के टाइम पे क्या होगा, take a look at this, very interesting thing will happen now. Fermentation ke time pe, okay, people, I think I have missed something also, just hold on, let's go back to the brewing again. Brewing mein ek cheez aur hota hai, jab ek cheez, jab ye basically garam ho raha hai na, it's boiling, to basically ye wo time hai jab hum add karte hai iske andar hops. Maine us time bhi aapko kaha tha ke hops hum tabhi add karenge jab koi boiling hoga. So it started to boil, और वो बॉइल्ड वाटर के अंदर अगर हमने हॉप्स डाल दिया, तो हॉप्स के जितने सारे जो बिटर फ्लेवर है, दैट विल गेट एक्सट्रैक्टेड एंड एडेड टू दिस लिक्विड। तो जब ये मैशिंग एंड वॉट जब पैदा हो रहा था, उस टाइम ही हमने, देखो पीपल, वंस अगेन पीपल, जस्ट डोंट गेट कंफ्यूज मैशिंग और वॉटिंग के बीच में। मैशिंग वो सिस्टम होता है जहां पे हम बार्ले पाउडर को गर्म पानी के साथ मिक्स करते हैं, और गर्म पानी के साथ मिक्स करने के बाद, when the water temperature is 65 degree Celsius, we 65 degree Celsius, then we add some barley, and that the barley is known as a, I mean, like that water has now got all the soluble sugar. Those soluble sugar jo hum pani ke sath mix kar sakte, the sugary water wala jo liquid hai, that is known as a wort. Okay, iske baad aayega fermentation. Now my liquid is ready. Is liquid ke andar sugar hai, शुगर के साथ यहाँ पे हॉप्स भी है। अब इसको हम क्या करेंगे, एक वेसल के अंदर कन्वर्ट करेंगे, उसके अंदर ईस्ट ऐड कर देंगे। ईस्ट ऐड करने के बाद फर्मेंटेशन शुरू हो जाएगा, और फर्मेंटेशन जब शुरू होगा, तभी यहाँ पे दो क्लासिफिकेशन होगा। नाउ हेयर कम्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट, देयर इज समथिंग कॉल्ड लागर बियर। लागर बियर इज एन ऑब्टेन फ्रॉम द ईस्ट एक्शन विल सेटल डाउन टू द बॉटम, इसलिए लागर बियर को कहा जाता है बॉटम फर्मेंट। वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, लागर बियर एक ऐसा बियर है जहां पे ईस्ट फर्मेंट करता है, फर्मेंटिंग जो कंटेनर है उसके जस्ट नीचे, ठीक है, दैट इज व्हाई इट इज नोन एज अ बॉटम फर्मेंटेड बियर। और इस बॉटम फर्मेंटेड बियर का जो ईस्ट है, उसका नाम है सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस। फिर से बोल रहा हूं,
सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस पीपल, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और लागर बियर में सबसे ये मेन यीस्ट यही होता है. दूसरी बात एक और आता है एल. अगर कोई एल बियर है तो उसमें क्या होता है, ईस्ट जो है वो टॉप, मतलब लाइक ईस्ट कंटेनर के ऊपर फ्लोट करता है. जैसे हमने देखा कि सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस इज अ हेवी बैक्टीरिया, मतलब बैक्टीरिया का थोड़ा वेट है, तो ये क्या करता है नीचे जाके जमा हो जाता है. और एल बियर के केस पे क्या होता है, एल बियर का जो ये ईस्ट है सैक्रोमाइसिस सर्विस ये इट इज वेरी हेवी इन नेचर, सॉरी इट इज पतला है, मतलब लाइक इट्स वेरी लाइट, तो दिस विल स्टार्ट टू फ्लोट ऑन द टॉप. एल बियर का फर्मेंटेशन इसलिए टॉप फर्मेंटिंग बियर होता है और लागर बियर का फर्मेंटेशन इसलिए होता है बॉटम फर्मेंटेड बियर. द सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस एंड सैक्रोमाइसिस सर्विसिए. सैक्रोमाइसिस सर्विसिए इज अ एल बियर एंड सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस इज लागर बियर. मतलब लागर बियर में सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस यूज होता है, ईस्ट यूज होता है, और एल बियर में सैक्रोमाइसिस सर्विस यूज होता है. पीपल दुनिया में आज भी जितने सारे एफएमबी मैनेजर है, जीएमएस, सब लोग इसमें कंफ्यूज हो जाता है. आप प्लीज मत होना कंफ्यूज इसमें कि लागर के टाइम पे हम कौन सा ईस्ट यूज करेंगे और एल के टाइम पे कौन सा ईस्ट यूज करेंगे. इसको लेके प्लीज डोंट गेट कंफ्यूज एट ऑल. इसको पहले से ही दिमाग में छाप लो कि आपको कब कैसे किसको यूज करना है, सैक्रोमाइसिस सर्विस एंड सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस. ओके राइट. नेचुरली बियर में 11 दिन लगता है एक बियर को कंप्लीट फर्मेंट होने में, 8 से 11 दिन. एंड कार्बन डाइऑक्साइड जो बियर से निकलता है इट्स गैदर्ड एंड स्टोर्ड. अब आप ये कहोगे सर आपने तो कहा था कि शैंपेन में भी कार्बन डाइऑक्साइड है, तो शैंपेन और बियर में क्या फर्क हुआ फिर? सॉरी एक्सक्यूज मी. शैंपेन और बियर में बस यही फर्क हुआ कि शैंपेन के अंदर एक दूसरा फर्मेंटेशन होता है. शैंपेन इज बेसिकली डबल फर्मेंटेड, लेकिन बियर में फर्मेंटेशन एक बार होता है, इसलिए बियर की कार्बन डाइऑक्साइड की जो प्रेशर है दैट इज लेस. वेयर इन केस ऑफ अ शैंपेन इट इज टेरेबल. दैट इज व्हाई शैंपेन बॉटल, जब हम शैंपेन को ओपन करते हैं अगर हमने प्रिकॉशन नहीं लिया तो बॉटल से कॉर्क बाहर आ जाएगा. ठीक है, तो ये हो गया हमारा फर्मेंटेशन. अब जो लिक्विड बन के निकलेगा उसके अंदर अब एल्कोहल भी है और उसी का ही नाम है बियर. लेकिन इसके बाद कुछ प्रोसेसेस और है, जैसे कि बियर को क्लैरिफाई करना, साफ करना, ऑल दिस थिंग. ठीक है, दैट वी विल लर्न एट द नेक्स्ट क्लास. वी हैव गॉट 5 मिनट्स ऑफ टाइम पीपल. आई जस्ट सम अप द टॉपिक विद दिस फैक्ट दैट सिंपल अभी हमने जो पढ़ा उसके ऊपर बस यही है. बियर बनाने के लिए हमें चाहिए 4 मेजर इंग्रेडिएंट. द फर्स्ट इज वाटर, सेकेंड इज बार्ले, थर्ड इज हॉप्स एंड द फोर्थ इज ईस्ट. Exactly, very simple. You take the barley from the market, पानी छिड़क दो, छिड़कने से वहां से sprouts निकलेगा. Sprouts निकलने का मतलब है कि sugar conversion शुरू हो गया. अब जैसे ही sugar convert हो गया आपका, उसको पानी के अंदर mix कर दो, पानी के अंदर, गर्म पानी के अंदर mix करोगे, sorry, sugar germination हो गया, उसको आप roast करोगे. अब आपको बनाना है जर्मनी का black stout beer, तो आप उसको रोस्ट करके बिल्कुल काला कर दोगे. अगर नहीं आपको चाहिए मुझे सिंपल कार्ल्सबर्ग बियर करना है तो आप उसको लाइट ग्रीन या डार्क ग्रीन में छोड़ दोगे. देन व्हाट यू विल डू, यू विल मिक्स, देन यू विल टेक दैट बार्ले रोस्ट करने के बाद सूखा जैसे हो जाएगा, यू विल पुट इट इन अ मिक्सर ग्राइंडर एंड इट ग्राइंड इट टू अ पाउडर. नाउ व्हेन द पाउडर कम्स आउट, इफ इट इज कमिंग फ्रॉम अ ब्लैक बार्ले तो ब्लैक कलर हो जाएगा, ग्रीन से आएगा तो ग्रीन कलर हो जाएगा. उसको आप पानी के साथ मिक्स कर दो. दैट मिक्सिंग विद द वाटर इज नोन एज अ मैशिंग. उसी मिक्सिंग वाटर के साथ अगर आप गर्म पानी को बॉयल करोगे, ब्र्यू करोगे उसको, तो बॉयलिंग के टाइम पे क्या होगा, उसी ग्रीस्ट के अंदर में जितने सारे शुगर है वो शुगर निकल के पानी में मिक्स हो जाएगा. एंड दैट वाटर विद द शुगर एंड लिक्विड इज नोन एज वॉट. इसी वॉट के अंदर जब वो पानी गर्म रहेगा 65 डिग्री सेल्सियस में हम हॉप्स ऐड करते हैं. हॉप्स ऐड करने से क्या होता है, बियर का फ्लेवर जो है वो बिटर हो जाता है. ओके, तो नाउ आई हैव गॉट लिक्विड विद मी, मेरे साथ एक ऐसा लिक्विड है जिसको पीने में मुझे शुगर भी फील हो रहा है और मेरे को पीने में थोड़ा सा खट्टा भी लग रहा है.
अभी मैंने क्या किया, अभी मैंने उसके अंदर ईस्ट ऐड कर दिया। अब जैसे ही ईस्ट ऐड किया तो जो वो शुगर ही लग रहा था ना, वो अब नहीं लगेगा, क्योंकि सारे शुगर ईस्ट को खा के अल्कोहल पैदा करेगा। अब अगर आप बियर पीते हो तो यू विल फील नो देयर इज अ बिटरनेस एंड देयर इज ऑल्सो समथिंग लाइक एन अल्कोहल, बिकॉज इफ देयर इज अल्कोहल यू टर्न टू गेट हैंगओवर। ऑब्वियसली बियर पीने से यू वोंट गेट हैंगओवर बिकॉज इट इज हैंगओवर वेरी अर्ली बिकॉज इट इज ओनली 7-8% ऑफ अल्कोहल, तो नेचुरली इट विल टेक सम टाइम। But yes, definitely there is an alcohol, you feel some hangover. There are two type of beer majorly, lager beer and ale beer. Lager beer is a bottom fermented beer, Saccharomyces carlsbergensis, and ale beer is a top fermented beer, that is Saccharomyces cerevisiae. These are the two yeast used in both the beers. Okay, so now you have to learn from here. I will stop it right now and we are ready for questions. Yes, people. कोई सवाल कुछ है तो please you can say. Sir. Sir, what is top fermented or bottom fermented? Sir. अच्छा ठीक है. I'll answer first. First, Rishabh Tiwari. See, basically, bottom fermented is lager beer. Now the thing is that सवाल ये आता है कि सर ये bottom में क्यों ferment हो रहा है? तो ऊपर में भी हो सकता था. कारण ये है कि ये जो सैक्रोमाइसिस कार्ल्सबर्जेनिस है ये थोड़ा सा हेवी बैक्टीरिया, मतलब इसका वेट ज़्यादा है। नेचुरली पानी के अंदर जाने के बाद ये क्या हो रहा है, ऊपर सर्वाइव नहीं कर पाता, ये नीचे पहुंच जाता है, नीचे पहुंच के नीचे से फर्मेंटेशन स्टार्ट करता है। वेयर इन केस ऑफ अ टॉप फर्मेंटेड बियर दैट इज एल बियर, एल बियर में जो ईस्ट यूज होता है दैट इज नोन एज अ सैक्रोमाइसिस सर्विस। नाउ सैक्रोमाइसिस सर्विस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग ईस्ट। ये क्या करता है, सैक्रोमाइसिस सर्विस इज बेसिकली कोरोना वायरस काइंड ऑफ थिंग। तो ये क्या होता है कि ये ईस्ट ये पानी के अंदर जाता है और शुगर मिलते ही ये मल्टीपल हो जाता है। बेसिकली क्या हुआ कि आपने क्या किया, सैक्रोमाइसिस जो आपका कार्ल्सबर्जेनिस था, तो आपने उसमें कह रहे हैं सुन एक लीटर पानी में 500 ग्राम ईस्ट डाल दे, लेकिन आपको सैक्रोमाइसिस सर्विसिए में क्या करना पड़ेगा, आपको ओनली एक चम्मच ईस्ट डालना है, मतलब एक बैक्टीरिया आपको छोड़ना है। वो बैक्टीरिया जैसे ही उस पानी के अंदर शुगर उसको मिलेगा वो खाके मल्टीप्लाई करना शुरू कर देगा। पहले एक गया था, फिर दो होगा, दो से चार होगा, चार से 40 होगा, 40 से 400 होगा, और ये तब तक बढ़ता जाएगा जब तक उस लिक्विड के अंदर शुगर खत्म नहीं होगा, क्योंकि जितना उसे जितना वो शुगर खाएगा उतना एल्कोहल कन्वर्शन शुरू होगा। तो वो ऊपर हो रहा है, वो टॉप साइड में हो रहा है, दैट इज नोन एज अ टॉप फर्मेंटेड बियर, और ये नीचे हो रहा है इसलिए इसका नाम है बॉटम फर्मेंटेड बियर। बस इतना ही है। यस पीपल, एनीथिंग एल्स नाउ? सर द होम जो ईस्ट हमें घर में मिलता है वो कौन सा ईस्ट है? दैट इज द ईस्ट दैट यू गेट इन होम एंड द ईस्ट दैट यू यूज इन आवर कॉलेज एट बेकरी, all this thing are known as a chemical yeast, jo matlab laboratories mein paida hota hai, lekin jo yeast hame jo naturally milta hai clochera and blooms and all these are known as an ambient yeast. Okay, I see. So sir, like if we want to make beer, so we have to purchase that separately? Yes, you have to purchase that. Yeah, purchase that. I see. But actually क्या है कि आपको इसके लिए कोई मतलब लाइक फूड प्रोसेसिंग वो ईस्ट बेसिस, जैसे बोलो कि IHM ग्वालियर में ईस्ट आता है बिकॉज वी आर अ रजिस्टर्ड केटरिंग इंस्टीट्यूट इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड द स्टेट गवर्नमेंट, दैट्स व्हाई वो आम आदमी को वो नहीं देगा जैसा मुझे मालूम है। आप तो बस तो हो जाता है आपका, इंडिया में तो सब कुछ पॉसिबल है। If you have a chance, you can do it, but लेकिन संभाल के I think ईस्ट इज नॉट अलाउड टू सेल टू द normal households. Okay, as per I know. Okay, I see. But yes, I made 2 years back, my father told me let's make wine at home, so I made it. I found it, basically there is somebody I know, so I went to a shopping mall, there was a person whom I know, he brought me some out. Okay, and from that I made a white wine. Actually the wine was pathetic, not in a good taste, but yes, I got the experience. चलो कम से कम wine तो ऐसे बनता है. There was an alcohol. उसके अंदर alcohol था. वो पीने में wine जैसा लग रहा था. But taste was very bad. But yes, there was alcohol. Okay. चलो. Anything else, people? Thank you. Sir, excuse me, sir. Please. Sir,
सिर्फ फर्मेंटेशन में हमारे 8 से 11 डे लगते हैं, तो पूरे बियर बनाने में हमें कितना टाइम लगता होगा इसे? नहीं तो मैं 8 to 11 डे की बात कर रहा हूँ, तो इसमें एक बात ये समझ लो ना कि एक एक यहाँ पे कंटेनर होता है और एक एक कंटेनर का लेंथ होगा समझ लो एक 2000 लीटर का जो टैंक्स होता है जो हमारे घर पे होता है छत के ऊपर वैसा होता है वो. सो विच मीन्स दैट वन टैंक में 2000 लीटर बियर एक साथ बन रहा है. एंड देयर इज नॉट ओनली वन टैंक, देयर आर लाइक 1000 टैंक इन अ रो. सो एक टैंक से 750 ml का एक ही बॉटल निकल रहा है. ओके एक 1000 लीटर टैंक से 750 ml का वाटर निकल रहा है, ऐसे करके लाइन से लगा हुआ है बियर के टैंक्स. ओके 1000 1000 ऐसे करके समझ लो कि देयर आर 100 टैंक्स. सो 100,000 लीटर बियर एक साथ प्रोडक्शन हो रहा है और मे बी कुछ बियर ऑलरेडी स्टार्ट, एक साइकिल में बहुत चलता रहता है. ओके तो एक बैच अभी प्रोडक्शन चल रहा है, दूसरे बैच की लाइक पैकेजिंग शुरू हो चुकी है, तीसरा बैच मार्केट में निकल गया. तो एक बियर को फर्मेंट होने में अगर 8 से 11 दिन लग रहा है तो नॉर्मली एक बियर रेडी टू गो फॉर मार्केट होते होते समझ लो 3 हफ्ता लग जाता है. उसके बाद उसकी पैकेजिंग होती है, उसके बाद इसके बाद भी एक स्टेज है पास्टराइजेशन. ओके क्लियरिंग एंड फाइनिंग, बियर को साफ किया जाता है, बियर की जो लिक्विड उसको छान के साफ किया जाता है, दैट इज ऑल्सो देयर. इट मीन्स इट विल टेक एटलीस्ट टाइम. ठीक है मतलब 3 हफ्ते तो लगता ही है पूरा एक बिटर बियर को प्रॉपरली बॉटल में डालने में. ठीक है ओके एनीथिंग एल्स रिक्वायर्ड? ठीक है आई थिंक यू हैव गॉट अ क्लास नाउ, सो लेट्स कॉल दिस ऑफ मीटिंग. तो टुडे इज थर्सडे एंड आई टेल यू अगेन आई एम गोइंग टू डिस्टर्ब यू ऑन सैटरडे संडेज ऑल्सो, सॉरी आई कांट डू एनीथिंग बिकॉज द कंडीशन इज वेरी पुअर एंड यू नो वी आई हैव वेरी लेस टाइम, सो पार्डन मी बट वी विल डू द क्लास, अदरवाइज सिलेबस कंप्लीट करना मतलब बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी. बट आप बस एक ही चीज समझ के रख लो, ये अल्कोहल के चैप्टर में एकदम सिंपल कहानी है. आपको चाहिए शुगर और ईस्ट, शुगर और ईस्ट जहां आपको मिल जाएगा वहां फर्मेंटेशन शुरू होगा. अब वो चाहे बारले से आता है, कॉर्न से आता है, मेज से आता है, व्हीट से आता है, आलू से आता है, चावल से आता है, ग्रेप से आता है, पियर से आता है, बस और कुछ नहीं. तो मेन फर्मेंटेशन का यही कंसेप्शन है. अगर आपको उसी फर्मेंटेड लिक्विड से विस्की बनाना है तो उसको बस बॉयल कर दो, काम खत्म. ठीक है ये बेसिक चीज दिमाग में रखो, बाकी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा. ओके सो विल मीट ऑन सैटरडे संडेज ऑल्सो 1 घंटे के लिए एंड थैंक यू फॉर द डे. This lecture has been recorded. It will going to get uploaded on the YouTube soon. Okay? Sir. Chalo. Yes, please. Pallavi, boliye. Sir, वो alcoholic beverage वाला जो PPT पहले आपने beer से पहले पढ़ाया था, उसको थोड़ा भेज दीजिए. Alcoholic beverage का जो PPT है? Yes, sir. अच्छा, ठीक है. मैं mail में सबको भेज दूँगा. Okay, no problem. ठीक है? चलिए then done. या डन ठीक है चलो मिलते हैं फिर सैटरडे के दिन. ओके 10 o'clock it is. ओके डन चलो गुड बाय.